Hello guys, welcome to online class heating. Today we will discuss heating effect of electric current. Last day we have discussed about combination of resistances. We saw that resistances can be combined in two ways to get desired value. First, series connection, and second, parallel connection. We also saw that series connection have so many demerits. That's why series connection is used very less in our houses. We mostly use parallel connection. Parallel connection have some advantages. Let's see what are the advantages of parallel connection. In parallel connection, electric components are connected in individual circuit so that they can operate individually. In series connection, you can't operate electric components individually, rather than you have to operate every electric component simultaneously. In parallel connection, resistance becomes low as the length of wire gets decreased. Also, in parallel connection, we have same voltage in every circuit. One of the great advantages of parallel connection is if one of the electric components gets defected, others will work properly. But in series connection, if one of the electric components gets defected, you can't operate another electric component as the circuit get break and current will not flow through the circuit. Let's see heating effect of electric current. As you know, cell is the source of electricity. In cell, there is chemical reaction occur through which electrical energy is generated. This electrical energy gets converted to some of heat energy, some of light energy according to the electric components. If you talk about bulb, electric bulb, it converts electrical energy into heat energy and light energy. If you talk about a fan, it converts electrical energy into mechanical energy and some amount of heat is also released. We see here that every electrical components, if operates very long time, they generate some amount of heat. The generation of heat through electrical energy is known as heating effect of electric current. So what do you mean by heating effect of electric current? Let's write here heating effect of electric current is the generation of heat from electrical energy, right? अभी मैंने क्या बताया कि जितने भी electric components होते हैं उनमें कुछ ना कुछ resistance value होता है और उन resistance value के वजह से electrical energy से heat energy में बदलना start हो जाता है. मेरा कहने का मतलब, अगर हम फैन का बात कर लें तो वो इलेक्ट्रिक एनर्जी से हमें मैकेनिकल एनर्जी देगा, लेकिन अगर हम कुछ देर तक उसे चलते हुए छोड़ दें और उसे छू कर देखें तो फैन भी कुछ गर्म हो जाता है. वो गर्म हो गया, वो कहाँ से आया टेम्परेचर? तो वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी से आया. तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी का कुछ ना कुछ पार्ट कहीं ना कहीं हीट एनर्जी में चेंज होते रहता है. वही हीट एनर्जी जो है, वही इफेक्ट हम क्या कहते हैं, heating effect of electric current. Heating effect of electric current से एक जुड़ा हुआ law है जिसे हम Joule's law कहते हैं, ठीक है? So what Joule's law refers to? Let's see. Joule's law of heating effect of electric current. According to Joule's law,
heat developed in a conductor is first directly proportional to the potential difference across the ends of the conductor. Second, directly proportional to the current flows through the conductor, and third, directly proportional to the time for which current flows. Right? According to Joule's law, heat develops in a conductor is directly proportional to voltage throughout the ends of conductor, also directly proportional to the current flows through the conductor, and time for which current flows. Let's do it mathematically. That is, we can write here H. Here H means heat developed in the conductor, directly proportional to V, directly proportional to I, and directly proportional to T. Here H refers to heat, V refers to potential, I refers to electric current, and T refers to time for which current flows. So if we combine them, we got H directly proportional to V, I, T. So remove this proportionality sign by multiplying with a constant KVIT. In SI unit, K is equal to 1. So we got here H is equal to VIT. This is formula of heating effect of electric current, right? So you have to learn only H is equal to VIT. You can easily guess here H directly proportional to V, H directly proportional to I, and H directly proportional to T. If you combine them, you get the value H is equal to VIT. This states Joule's law, right? Please note it down for future reviews. Now, are there practical uses of heating effect of electric current? Obvious, yes. In most of the cases, we come to know that heating effect also has great advantage, but some disadvantages also. जब वायर में करंट फ्लो करता है तो करंट जो है वो वेस्ट हो जाता है हीट एनर्जी के रूप में, जिससे हमें क्या होता है, ये एक तरह का डिसएडवांटेज है. लेकिन हीटिंग इफेक्ट का भी अपना कुछ एडवांटेज है. इस हीटिंग इफेक्ट के वजह से हम पानी गर्म कर पाते हैं. इस हीटिंग इफेक्ट के वजह से हम अपने कपड़े को प्रेस कर पाते हैं. इस हीटिंग इफेक्ट के वजह से टोस्टर वगैरह में यूज़ होता है, और ये हीटिंग इफेक्ट की वजह से गीज़र वगैरह जो है वो हम लोग सही इस्तेमाल उनका कर पाते हैं. सो हीटिंग इफेक्ट आल्सो हैज़ ग्रेट एडवांटेज इन आवर डेली लाइफ. हीटिंग इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट आर यूज्ड इन बल्ब, इन गीज़र, इन इलेक्ट्रिक टोस्टर, इन वाटर हीटर, इन फ्यूज आल्सो. ये फ्यूज क्या होता है मैं जस्ट इसके बाद भी बता रहा हूँ. हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि हीटिंग इफेक्ट का और क्या क्या यूज़ है.
तो जो करंट कंडक्टर से होकर जा रहा है, कुछ मटेरियल का ऐसा प्रॉपर्टी है, गुण है कि वो ज़्यादातर उसको हीट में बदल देता है। सपोज अगर हम बात करें इलेक्ट्रिक बल्ब का, इलेक्ट्रिक बल्ब में टंगस्टन यूज़ होता है, राइट। मैं CFL या फिर अदर LED बल्ब का बात नहीं कर रहा हूँ, वो जो रेड टाइप बल्ब जो आता है उसमें क्या यूज़ होता है, टंगस्टन यूज़ होता है, टंगस्टन वायर। मैं दिखाता हूँ आप लोगों को, ये देखिए ये वाला जो है वो टंगस्टन का होता है, टंगस्टन एक एलिमेंट है जो इलेक्ट्रिक बल्ब में यूज होता है। ये क्या होता है, इसका मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है जिसके चलते ये गर्म होकर जल्दी पिघलता नहीं है, और ये गर्म होकर इतना गर्म हो जाता है, इतना गर्म हो जाता है कि ये ग्लो करने लगता है, जिसके वजह से ये लाइट जनरेट करता है। लेकिन इसके वजह से काफ़ी हीट एनर्जी भी डेवलप होता है, बल्ब को आप छोड़ के बहुत ज़्यादा हॉट हो जाता है। तो कहने का मतलब कि टंगस्टन का जो इस्तेमाल है यहाँ पर किस लिए हो रहा है, लाइट के लिए, प्रकाश पाने के लिए। सपोज अगर करंट का ये मतलब करंट अगर हीट एनर्जी में नहीं ट्रांसफ़र होता तो क्या लाइट मिल पाता है हमें, नहीं मिल पाता। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, हीट एनर्जी का यूज़ हो रहा है। इसी तरह से इलेक्ट्रिक हीटर में, इलेक्ट्रिक हीटर में क्या होता है, नाइक्रोम का वायर यूज होता है। सेम जो आयरन होता है, इलेक्ट्रिक आयरन जिसे कपड़ा प्रेस करते हैं, उसमें भी नाइक्रोम यूज होता है। नाइक्रोम ये एलॉय है निकल और क्रोमियम का, निकल क्रोमियम और कुछ पार्ट होता है आयरन का। ये वायर जो हीटर में यूज होता है और इलेक्ट्रिक आयरन में यूज होता है, इस वायर में मतलब ये जो एलॉय है इसका गुण होता है कि हाई टेम्परेचर पे ये पिघलता नहीं है और जल्दी ऑक्सीडाइज भी नहीं करता है। दैट्स व्हाई नाइक्रोम इज यूज्ड इन हीटिंग एलिमेंट्स। सपोज यू हैव अ क्वेश्चन, व्हाई टंगस्टन एंड नाइक्रोम यूज्ड एज हीटिंग एलिमेंट, बिकॉज दे हैव हाई मेल्टिंग पॉइंट्स एंड डू नॉट ऑक्सीडाइज इजली, सो दे आर यूज्ड इन हीटिंग एलिमेंट, राइट। अभी हमने देखा हीटिंग इफेक्ट का जो यूजेस है वो गीजर में हम कर सकते हैं, इलेक्ट्रिक आयरन में कर सकते हैं, इलेक्ट्रिक टोस्टर में कर सकते हैं, इलेक्ट्रिक बल्ब में कर सकते हैं, और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज़ इसका हम इलेक्ट्रिक फ्यूज में कर सकते हैं, राइट। पहले मैं आपके लिए लिख देता हूँ ताकि आप नोट कर सको इसे। प्रैक्टिकल application of heating effect of electric current, heating effect of electric current is used in first heating element like electric heater, electric toaster, electric iron, electric iron etc, right. Second use, it is also used in electric fuse, right. अभी हम लोग electric fuse के बारे में पढ़ने वाले हैं, हमारा अगला topic यही है। उससे पहले एक question है हमारे पास, why tungsten and nichrome are used in heating element. तो मैं बता दूं कि टंगस्टन एंड नाइक्रोम हैव हाई मेल्टिंग पॉइंट एंड ऑल्सो हैव प्रॉपर्टी टू डू नॉट ऑक्सीडाइज themselves इजली।
सो दे आर यूज्ड एज हीटिंग एलिमेंट। ये आप लोग, इसका आंसर मैं यहाँ नहीं लिख रहा हूँ, इसका आंसर आप लोग कमेंट करके मुझे बता देना कि टंगस्टन और नाइक्रोम का इस्तेमाल हीटिंग एलिमेंट के रूप में क्यों होता है। आंसर मैंने बता दिया, आई होप ये आप लोग कर लोगे, इसका आंसर मुझे कमेंट में दे देना, ठीक है। नेक्स्ट, अब हम लोग इलेक्ट्रिक फ्यूज पे आते हैं। What do you mean by electric fuse? Electric fuse is a safety device. Nowadays it is replaced by MCB, miniature circuit breaker. First we study about electric fuse, then we go to MCB. So what do you mean by electric fuse? Electric fuse is a safety device used to protect some component, electric components like TV, geyser, fridge, etc. Right? Electric fuse is a safety device used to protect some electrical devices या फिर हम कहाँ some electrical devices, right? और electric fuse is a safety device used to stop excessive flow of electric current in a particular circuit, right? Electric fuse क्या होता है कि electric fuse जो है वो ऐसा safety device है जिसमें जो ज़्यादा करंट को किसी सर्किट में फ्लो होने नहीं देता है। उसका डिज़ाइन ही इस तरह से होता है कि जब किसी सर्किट में ज़्यादा करंट फ्लो होता है तो वो सर्किट को ब्रेक कर देता है, खुद वो क्या होता है पिघल जाता है, और पिघल करके वो टूट जाता है, जिसके वजह से सर्किट इनकम्प्लीट हो जाता है। देखिए कुछ इस तरह का होता है, देखिए ये वाला जो आप देख रहे हैं, ये वाला पार्ट जो होता है वो ग्लास का बना होता है, और किनारे किनारे मेटेलिक पार्ट होता है, वही मेटेलिक पार्ट होता है जो इसमें वायर यूज हुआ है। ये या तो मेटल का होता है या फिर एलॉय का होता है। मोस्टली जो होता है अच्छी क्वालिटी वाले इलेक्ट्रिक फ्यूज जो होते हैं इसमें लीड का एलॉय यूज होता है। अब यहाँ पे देखिए, जैसे ही मान लीजिए ये कोई सर्किट है, और यहां पर हमारा कनेक्ट है कुछ, जैसे सपोज टीवी कनेक्टेड है, यहां पे हम मान लेते हैं यहां पे क्या कनेक्टेड है, टीवी कनेक्टेड है इस जगह पर, करंट यहां से निकला, ये एमीटर रहा, और पहले कहां पास करेगा, इलेक्ट्रिक फ्यूज में। अब मान लीजिए अगर सही अमाउंट में इलेक्ट्रिक करंट बह रहा है तो ये टीवी तक पहुंचेगा, लेकिन जैसे ही करंट ज्यादा हो जाएगा किसी कारणवश, इस सर्किट में करंट ज्यादा हो जाएगा, उसके चलते ये ज्यादा गर्म होगा ये वाला वायर, और गर्म होकर ये पिघल करके ये टूट जाएगा तो करंट आगे नहीं जा पाएगा। सपोज अगर इस टीवी को चाहिए, इस टीवी को 2.5 एम्पियर करंट चाहिए, इस टीवी को कितना करंट चाहिए, 2.5 एम्पियर का करंट चाहिए, तो यहाँ जो हम फ्यूज लगाएंगे वो 3 एम्पियर का लगाएंगे। 3 एम्पियर का क्यों लगाएंगे, क्योंकि जब ये फ्लो करेगा 2.5 एम्पियर तक तो टीवी तो चल जाएगा, 2.6 एम्पियर तक भी एडजस्ट हो जाएगा, लेकिन जब करंट ज़्यादा होगा तो ये क्या होगा, खराब हो जाएगा, ये ब्लास्ट हो जाएगा, कुछ पार्ट इसके जल जाएंगे।
इसीलिए 3 एम्पियर से ज्यादा का करंट इस सर्किट में नहीं फ्लो हो सकता है, क्योंकि 3 एम्पियर से ज्यादा है जैसे ही ये यहाँ पर करंट जाएगा ये पिघल करके टूट जाएगा, क्योंकि ये फ्यूज 3 एम्पियर से ज्यादा करंट को अलाउ नहीं कर पाएगा। अगर 3 एम्पियर से ज्यादा जाता है तो ये पिघल जाएगा, गर्म होकर पिघल जाएगा, टूट जाएगा, जिससे हमारा टीवी क्या होगा, सेफ हो जाएगा। ठीक है, तो मतलब इलेक्ट्रिक कंपोनेंट को जितना एम्पियर करंट चाहिए उससे थोड़ा सा ज़्यादा रेटिंग का हम फ्यूज़ खरीद लेंगे और उसके पहले लगा देंगे, जिससे क्या होगा, हमारा वो इलेक्ट्रिक कंपोनेंट सेफ हो जाएगा। अब बात आती है कि फ्यूज़ किस तरह के रेटिंग के आते हैं मार्केट में, तो मैं बता दूं कि फ्यूज़ जो हाउस होल्ड यानी घरों में जो इस्तेमाल होता है वो 1 एम्पियर, 2 एम्पियर, 3 एम्पियर, 4 एम्पियर, 5 एम्पियर, 6 एम्पियर और 10 एम्पियर, इस तरह के फ्यूज़ आपको मार्केट में मिल जाएंगे। उसके जो रेट होते हैं 5 या 10 रुपये के आसपास का होता है। तो ये 5 और 10 रुपये की चीज़ से हम क्या कर सकते हैं, बड़े बड़े इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स जो काफ़ी कॉस्टली हैं, जो काफ़ी कॉस्टली इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स हैं, उनको हम बचा सकते हैं इलेक्ट्रिक फ्यूज के मदद से। कभी कभार क्या होता है गाँव घरों में या शहरों में शॉर्ट सर्किट होने की वजह से कई जगह आग लग जाता है। अब शॉर्ट सर्किट होने की वजह से एक ही सर्किट में करंट बहुत ज़्यादा चला जाता है, हम चाहे तो उसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं फ्यूज लगा सकते हैं। अगर हम इलेक्ट्रिक सर्किट के रास्ते में फ्यूज़ लगा दें कि नहीं मुझे करंट इतना ही चाहिए, 5 एम्पियर से ज़्यादा करंट अलाउ नहीं करें, तो फ्यूज़ वहाँ पर क्या होगा, पिघल के टूट जाएगा, जिसके चलते करंट आगे फ्लो नहीं कर पाएगा और आगे वाला जो भी कनेक्शन है सर्किट है वो सेफ रह जाएगा। ठीक है, तो अभी आप लोगों ने जाना इलेक्ट्रिक फ्यूज के बारे में कि कैसे ये एक सेफ्टी डिवाइस के रूप में यूज होता है। मैं एक बार रिमाइंड करवा दूं, ये पूरा ग्लास का बना होता है और ये मेटालिक पार्ट है, ये मेटालिक पार्ट एल्युमिनियम के हो सकते हैं, कॉपर के हो सकते हैं, आयरन के भी हो सकते हैं, या फिर ज़्यादातर ये लीड के आते हैं, लीड के एलॉय के आते हैं। ठीक है, यहाँ दोनों मेटालिक पार्ट है जहाँ पर ये वायर कनेक्टेड है और ये वाला वायर है, ये वायर वो भी क्या है, उसी मटेरियल के बने हुए हैं जो यहाँ पर किनारे किनारे लगे हुए हैं। ठीक है, तो अभी आप लोगों ने समझ गया इलेक्ट्रिक फ्यूज के बारे में। इलेक्ट्रिक फ्यूज बहुत ही अच्छा डिवाइस है, सेफ्टी डिवाइस है, बट इसके भी डिमेरिट है। इसके डिमेरिट क्या है कि जब जब करंट ये ज़्यादा फ्लो करेगा तब तब ये क्या होगा, मेल्ट होकर के पिघल जाएगा, और मेल्ट हो जाएगा मतलब ये टूट जाएगा मेल्ट होकर के। अब टूट जाएगा तो बार बार आपको इसे क्या करना पड़ेगा, मार्केट जाके रिप्लेस करना पड़ेगा, क्योंकि अदर ऑप्शन नहीं। तो आजकल इसका जगह ले लिया है MCB, यू नो MCB, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। इसका फुल फॉर्म क्या है, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। ठीक है, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर मतलब क्या करता है कि जैसे अगर सपोज यहाँ पे हम MCB लगा देते हैं फ्यूज के जगह पे, तो जैसे ही इसमें से ज़्यादा करंट फ्लो करेगा सर्किट ब्रेक हो जाता है ऑटोमेटिक। उसमें टेक्नोलॉजी लगा हुआ है, ये आप लोगों को 11th क्लास में पढ़ने को मिलेगा। करंट जो है दूसरे डायरेक्शन में फ्लो होने लगता है, अपोजिट डायरेक्शन में, जिसके चलते सर्किट ब्रेक हो जाता है ऑटोमेटिक से। वो क्या होता है, स्विच ऑफ हो जाता है। फिर हम देखते हैं कि कहाँ फॉल्ट है। जब जब हम ऑन करने की कोशिश करेंगे एक्सेसिव करंट फ्लो करेगा, स्विच बार बार वहाँ ऑफ हो जाएगा, सर्किट ब्रेक हो जाता है। फिर जब सही हो जाता है तो हम लोग उसे ऑन कर लेंगे और बार बार इसमें रिप्लेसमेंट की आवश्यकता नहीं होती है। तो कहने का मतलब इलेक्ट्रिक फ्यूज़ को बार बार रिप्लेस करना पड़ता है हमें ख़राब होने पे, लेकिन MCB जल्दी ख़राब नहीं होता, इसे बार बार रिप्लेस करने की आवश्यकता नहीं होती। तो टाइम और लेबर हमारा दोनों बच जाता है। ठीक है, आप लोगों ने समझ लिया इलेक्ट्रिक फ्यूज़ क्या होता है। ठीक है, चलो ठीक है, अभी हम थोड़ा बात कर लेते हैं जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग से जो हमें फॉर्मूला मिला था H=VIT के बारे में, क्योंकि इसके बाद जो टॉपिक है वो हम लोग पढ़ने वाले हैं इलेक्ट्रिक पावर, और इलेक्ट्रिक पावर तभी कंप्लीट हो पाएगा जब हम हीटिंग इफेक्ट को अच्छे से समझ लें। H=VIT, राइट। ठीक है, जब हम हीट कैलकुलेट करेंगे कि कोई कंडक्टर में कितना हीट डेवलप होगा, तो उस समय जो वी है वोल्टेज वो किस में मेजर किया जाता है, वोल्टेज पोटेंशियल डिफरेंस किस में मेजर करते हैं, वोल्ट में। ठीक है, आई मेजर करेंगे हम एम्पियर में। ठीक है, और टी मेजर करेंगे टाइम जो है वो सेकेंड में मेजर करेंगे। क्लियर,
अधिकतर टाइम मोस्ट ऑफ द टाइम करंट जो है आपको मिली एम्पियर में दिया हुआ रहेगा। तो आप एक हमेशा याद कर लो, 1 mA इज इक्वल टू 10⁻³ A, ठीक है, ये चीज आप याद कर लो। तो हीट जो हमारा निकलेगा वो किस में निकलेगा, जूल में निकलेगा, मतलब कि हीट एनर्जी इज मेजर्ड इन जूल, ठीक है। वी हैव ऑलरेडी स्टडीड दिस इन क्लास 9th, हीट एनर्जी इज मेजर्ड इन जूल। जब वोल्टेज वोल्ट में होगा, आई एम्पियर में और टाइम सेकेंड में, तो हमारा हीट एनर्जी किस में निकलेगा, जूल में। इसी कंसेप्ट का यूज करके हम लोग पावर का ऐसा यूनिट फाइंड आउट कर लेंगे। पहले हम लोग ये जान लेते हैं पावर क्या होता है। सो व्हाट डू वी मीन बाय पावर, राइट? रेट ऑफ चेंज ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी इज नोन एज पावर। रेट ऑफ चेंज ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी इज नोन एज पावर, ठीक है। मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रति सेकेंड जो चेंज होगा उसी को क्या कहेंगे, पावर कहेंगे, ठीक है। नॉर्मली क्लास 9th में हमने पढ़ा था एबिलिटी टू डू वर्क इज कॉल्ड पावर, वही पावर है यहाँ पे, बट वो सेंस था मैकेनिकल एनर्जी के सेंस में, और यहाँ पे जो सेंस है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी के सेंस में, क्योंकि हम लोग यहाँ इलेक्ट्रिसिटी ब्रांच पढ़ रहे हैं, वहाँ पे पढ़ रहे थे मैकेनिकल ब्रांच क्लास 9th में जो पावर था। तो डेफिनेशन सेम है, बस थोड़ा डिफरेंट है, मैकेनिकल एनर्जी की जगह पे यहाँ इलेक्ट्रिकल एनर्जी आ गया। तो जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलाव आएगा प्रति सेकेंड उसे हम क्या कहेंगे, पावर कहेंगे, ठीक है। दैट इज पावर इज इक्वल टू इलेक्ट्रिकल एनर्जी बाय टाइम, ठीक है, ये डेफिनेशन है। अब इलेक्ट्रिकल एनर्जी हीट एनर्जी भी हो सकता है, एनर्जी भाई बहुत टाइप के होते हैं, और एनर्जी इज ऑल्सो इक्विवेलेंट टू वर्क डन, तो यहाँ वर्क डन नहीं हो सकता, वर्क डन बाई टाइम, ठीक है। ऐसा यूनिट क्या होता है, ऐसा यूनिट यानी कि एनर्जी को किसमें नापते हैं, जूल में, टाइम को किसमें नापेंगे, सेकेंड में, जूल पर सेकेंड, ठीक है, जूल पर सेकेंड। दैट इज इक्वल टू वाट, ये WHAT वाट नहीं है इंग्लिश वाला, ये फिजिक्स वाला वाट है, यानी कि वी कैन मेजर पावर इनटू वाट। ऐसा यूनिट ऑफ पावर इज इक्वल टू वाट, ठीक है, एंड 1 kW इज इक्वल टू 1000 W, ऑल्सो 1 HP, डू यू रिमाइंड HP, हॉर्स पावर अश्व शक्ति इज इक्वल टू 746 W, राइट, ओके। हमने अभी पावर देखा, अब हम रिलेशन देख लेते हैं पावर एनर्जी और वोल्टेज के साथ क्या रिलेशन, ओम्स लॉ के साथ इसका क्या रिलेशन है वो देख लेते हैं। दिस इज आवर लास्ट टॉपिक, कहीं जाइएगा नहीं, इसे देख लीजिए। और ये एग्जामिनेशन में यहाँ पर एक रिलेशन पूछता ही पूछता है हर हाल में, कि किस तरह से हम पावर को ओम्स लॉ से रिलेट कर सकते हैं। सो बने रहिए हमारे साथ, मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, बस ऑलमोस्ट 5 मिनट और। रिलेशंस, यहां पे मैं कौन से रिलेशन का बात कर रहा हूं, पावर का रिलेशन ओम्स लॉ के साथ। among
P, V and R, पावर वोल्टेज एंड रेजिस्टेंस. यहाँ पी फॉर पोटेंशियल नहीं समझिएगा, पोटेंशियल का मतलब वी, वोल्टेज से वी से रिप्रेजेंट करते हैं, पी फॉर पावर. ठीक है, एज वी नो, व्हाट डू वी नो, एज वी नो पावर इज इक्वल टू एनर्जी बाय टाइम. ठीक है, ऐसे लिखते हैं, पी इज इक्वल टू डब्ल्यू बाय टी. क्या लिख सकते हैं ऐसे, बिल्कुल लिख सकते हैं, एनर्जी इज इक्वल टू वर्क डन, सो वी कैन राइट हियर पावर इज इक्वल टू वर्क डन अपॉन टाइम. ठीक है, अब क्या करते हैं, पावर इज इक्वल टू वर्क डन की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, वर्क डन के जगह पर हम क्या लिख सकते हैं. अभी तक इलेक्ट्रिसिटी में जितने भी फॉर्मूला हमने पढ़ा वो सारा फॉर्मूला यहाँ पे अभी आ जाएगा. ठीक है, तो पावर इज इक्वल टू हम यहाँ पर लिख सकते हैं वर्क डन. देखिए यहाँ पे हमने वोल्टेज इक्वल टू पढ़ा था वर्क डन पर यूनिट चार्ज, पोटेंशियल इक्वल टू फॉर्मूला क्या था, वर्क डन पर यूनिट चार्ज. तो वर्क डन इक्वल टू हम क्या यहाँ से लिख सकते हैं, वी क्यू, बिल्कुल लिख सकते हैं. तो वर्क डन इक्वल टू वी क्यू बाई टी. ठीक है, एंड क्यू बाई टी क्या होता है, चार्ज पर यूनिट टाइम इक्वल टू करेंट. वी गॉट आवर फर्स्ट रिलेशन, पावर इक्वल टू वी आई. ठीक है, यानी पावर इक्वल टू क्या लिख सकते हैं हम, पोटेंशियल इनटू इलेक्ट्रिक करंट, इक्वेशन वन. नाउ पी इक्वल टू व्हाट, पावर, पी इक्वल टू वी. कैन वी यूज हियर ओम्स लॉ, व्हाट डज आई रेफर टू, वी हैव फ्रॉम ओम्स लॉ आई इक्वल टू बी बाई आर. Right. So we can write here B by R. So we can write here B square by R. This is for second relation. P is equal to V square by R. Now moving towards the third relation. We have P is equal to V square by R. Now, P, power can be written as H by T. So, V square by R. Okay. What does H refer to? Heat energy per unit time. Heat energy per unit time. Okay. So, we can write here. H is equal to V square by R into T and H is equal to V into V by R into T. Or V by R can be written as I into V into T. That is H is equal to V I T. What we got here? We got here Joule's law. H is equal to V I T. Right? So you must remind these three relations. These three relations are very, very important according to examination point of view. P is equal to VI, P is equal to V square by R and H is equal to VIT. हमने सारा फॉर्मूला यहाँ यूज कर लिया अभी तक जो पढ़ा था. करंट इज इक्वल टू चार्ज अपॉन टाइम, पावर इज इक्वल टू वर्क डन बाय टाइम, पोटेंशियल इज इक्वल टू वर्क डन बाय चार्ज, ओम्स लॉ में हमने पढ़ा भी इज इक्वल टू आई आर. ये रिलेशन हमने सारा यहाँ पर पढ़ लिया. ठीक है, अब हम आते हैं कॉमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी, जो कि क्लास नाइन्थ में हम लोग थोड़ा बहुत पढ़ चुके हैं. ये रिलेशन आपको याद होना चाहिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है. वी वी आई एग्जामिनेशन में ये पूछा जाएगा, ये या फिर ये कुछ भी पूछ दिया जाएगा. कॉमर्शियल यूनिट ऑफ एनर्जी,
commercial unit of energy is equal to kilowatt hour. ठीक है, kilowatt hour. And we know that 1 kilowatt hour is equal to how much? 3.6 into 10 to the power 6 joule. We can also write here 3.6 mega joule, right? So you must remind this. You have to remember this relation. Now I am going to over this class. Do not forget to like and subscribe online class ID. So let's over the class. Have a great time. हाँ, और एक जरूरी बात, कल हम लोग पढ़ेंगे कि बिजली बिल कैसे कैलकुलेट करते हैं. ठीक है, सो कल का क्लास बिल्कुल भी मिस करने की आवश्यकता नहीं है. कैसे बिजली बिल कैसे कैलकुलेट कर सकते हो, अब आप सिस्टम के भरोसे छोड़ो, अब आप खुद से घर में बिजली बिल कैलकुलेट कर सकते हो और बिजली की बचत कर सकते हो कि कहाँ आपका बिजली ज़्यादा वेस्ट हो रहा है. थैंक यू, ऑल द बेस्ट, हैव अ ग्रेट टाइम.